दोस्तों हमें ये तो पता है कि भारत का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन हावड़ा जंक्शन है, पर क्या आप ये जानते हैं कि भारत का सबसे छोटा रेलवे स्टेशन कौन सा है? दरअसल दोस्तों भारत का सबसे छोटा रेलवे स्टेशन आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले में मौजूद पेनुमारू रेलवे स्टेशन है, क्योंकि इस रेलवे स्टेशन में कोई प्लेटफॉर्म है ही नहीं। ये रेलवे स्टेशन दक्षिण मध्य रेलवे स्टेशन का हिस्सा है और इस रेलवे स्टेशन का एक भाग तेनाली जंक्शन को जाता है। और अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं भारत का सबसे छोटे नाम वाला रेलवे स्टेशन का, तो ओडिशा का इब रेलवे स्टेशन भारत का सबसे छोटे नाम वाला रेलवे स्टेशन है। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो जरूर कीजिएगा।